मौसम भवन अगर हम बात पश्चिमी तो मध्य प्रदेश गुना जिले में 20 सेंटीमीटर तक बारिश दर्ज किया है।, है जो अत्यंत भारी वृष्टिपात का अंतर है और उसके साथ साथ पूर्वी राजस्थान पंजाब पूर्वी मध्य प्रदेश बिहार सभी हिमालय पश्चिम बंगाल सिक्किम और मिजोरम में एक दो स्थानों में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिल रहा है अगर हम मौसम प्रणाली की बात करें तो आज भी जो है निम्न दबाव क्षेत्र जो है मध्य प्रदेश उत्तर पश्चिम मध्य प्रदेश के सटे हुए इलाकों में आज भी सर बना हुआ है एक निम्न दबाव रेखा जो है उत्तर पूर्व अरब सागर से लेकर दक्षिण बांग्लादेश के, के लगभग वायुमंडल के निम्न भाग में देखने को मिल रहा है उसके साथ साथ जो हमारा दो चक्रवात संसद वायुमंडल के निम्न भाग में देखने को मिल रहा है दक्षिण पंजाब उसके सटे हुए पाकिस्तान के इलाका में और दूसरा एक उत्तर पश्चिम उत्तर प्रदेश में के आसपास इलाकों में भी देखने को मिल रहा है पश्चिम विक्षोभ आज भी सक्रिय है और जो है गांगे पश्चिम बंगाल के आसपास जो इलाका है उसमें खास करके अगर देखा जाए वायुमंडल के मध्य भाग में एक चक्रवात संचालन भी देखने को मिल मानसून जो निम्न दबाव रेखा है यानी कि ट्रॉफ लाइन जो है आज लगभग अपना सामान्य स्थिति के आसपास बना हुआ है अगर देखा जाए तो उनतीस से लेकर इकतीस तक पूर्वी राजस्थान और मध्य प्रदेश में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात देखने को मिल सकता है वही अगले 24 घंटे यानी कि 29 तारीख आज पश्चिमी मध्य प्रदेश में एक दो स्थानों में अत्यंत भारी वृष्टिपात भी देखने का पूर्वानुमान किया गया है अगर हम बात करें भारी से बहुत भारी वृष्टिपात तो उत्तर पूर्व राज्यों में आने वाले छह से सात दिन तक जो है भारी से बहुत भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिलेगा खास करके एक तारीख से बारिश का जो प्रभाव है बढ़ने का पूर्वानुमान किया गया है अगर हम बात करें दक्षिण भारत राज्यों में आने वाले छः से सात दिन में जो बारिश का मात्रा है काफ़ी कम होने का पूर्वानुमान किया गया है और देश के मध्य भाग यानी कि सेंट्रल इंडिया में जो है एक अगस्त से बारिश का मात्रा कम होने का भी पूर्वानुमान किया गया है अगर हम अगले 24 घंटे के अलर्ट के बारे में बात करें तो हमारा जो निम्न दबाव क्षेत्र यानी कि लो प्रेशर एरिया के प्रे चलते पश्चिमी मध्य प्रदेश में एक दो स्थानों में अत्यंत भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए रेड अलर्ट जारी किया गया है लेकिन पिछले कुछ दिन जो बारिश लगभग पूर्वी राजस्थान में हुआ है और आज भी भारी से बहुत भारी वृष्टिपात का पूर्वानुमान किया गया उसको देखते हुए भी रेड अलर्ट जारी किया गया है उसके साथ साथ अगर देखा जाए मध्य महाराष्ट्र पूर्वी मध्य प्रदेश पश्चिमी उत्तर प्रदेश हिमाचल प्रदेश जम्मू बिहार जो हमारा गंगा पश्चिम बंगाल ये सब इलाकों में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिलेगा उसको देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है उसके सटे हुए इलाका जैसे कि हमारा झारखंड उड़ीसा छत्तीसगढ़ और उसके साथ साथ पूर्वी उत्तर प्रदेश उत्तराखंड और उत्तर पश्चिम भारत में अगर मैदानी इलाके की कर बात करें तो पंजाब हरियाणा और उसके साथ साथ गुजरात ये सभी इलाकों में भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिलेगा तीस तारीख का अगर बात करें तो जो है हमारा जो पूर्वी राजस्थान है उसमें भारी से बहुत भारी वृष्टिपात का प्रभाव जारी रहेगा और उसका प्रभाव को देखते हुए रेड अलर्ट जारी किया गया है उसके साथ साथ हमारा हिमाचल प्रदेश पश्चिमी मध्य प्रदेश बिहार में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात का प्रभाव रहेगा उसके सटे हुए इलाकों में लगभग भारी वृष्टिपात का प्रभाव रहेगा तेज़ हवा का प्रभाव जो पश्चिम तट उसके साथ दक्षिण भारत के राज्यों में देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है अगर डेथ थ्री यानी कि इकतीस तारीख का बात करें तो हमारा जो है पूर्वी राजस्थान में भारी से बहुत भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिलेगा उसके साथ साथ हमारा जो मध्य के मध्य भाग उसके साथ साथ हमारे उत्तर प्रदेश राज्यों में और जो है बिहार और सभी हिमालय पश्चिम बंगाल में भारी से बहुत बुरु, भारी भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिल सकता है वही जम्मू हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड में और पश्चिमी राजस्थान में भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिल सकता है तेज हवा का प्रभाव अगर बात करें तो कर्नाटक का अंदरूनी हिस्सा उसके साथ साथ तटीय आंध्र प्रदेश में तीस से चालीस किलोमीटर तक देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है डे फोर का बात करें तो भारी से बहुत भारी वृष्टिपात का प्रभाव उत्तर प्रदेश राज्यों में देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है वही हमारा जो है डे फाइव दो तारीख को भी भारी से बहुत भारी वृष्टिपात उत्तर प्रदेश राज्यों में हिमाचल प्रदेश आसाम मेघालय सब हिमालय पश्चिम बंगाल में भी देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है लेकिन कुछ इलाकों में भारी वृष्टिपात के लिए हमारा येलो अलर्ट जारी किया गया है डे सिक्स डे सेवन के लिए देश के किसी भी हिस्सों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी नहीं किया गया है लेकिन उत्तर पूर्व राज्य भारी से बहुत भारी वृष्टिपात का प्रभाव देखने को मिल सकता है और बाकी देखा जाए तो देश के मध्य भाग और उसके साथ साथ दक्षिण पूर्व राज्यों में भारी वृष्टिपात के लिए कोई भी चेतावनी जारी नहीं करीब